एक दिन एक नाटा गोल मटोल लड़का मुर्गी के सारे अंडों का ऑमलेट बनाकर खा जाता है। उसका पेट फिर भी नहीं भरता, तो वह मुर्गी से और अंडे देने को कहता है। मुर्गी डर के मारे बहुत सारे अंडे देती है। लड़का उन अंडों का ऑमलेट और पिज्जा बनाकर खा जाता है। अब उसका पेट भर जाता है, लेकिन उसके पेट में बहुत दर्द होने लगता है। गुस्से में लड़का मुर्गी को मारकर भगा देता है। मुर्गी रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।